السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبي الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وقال الله تعالى إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وعد لهم عذابا مهينا. وقال الله تعالى في مقام آخر ملعونين أينما ثقفوا أخذوا فقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. صدق الله العظيم. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. تم پہ سو جان سے قربان میں رسول عربی تم میری جان کی ہو جان رسول عربی. بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے دین پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. حاضرین و سامعین جن آیات کا میں نے شرف تلاوت حاصل کیا ہے اس میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں ان الذين يؤذون الله ورسوله بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو ایذا پہنچاتے ہیں لعنهم الله في الدنيا والآخرة اللہ ان پر دنیا میں بھی لعنت بھیجتا ہے اور روز قیامت بھی ان پہ لعنت ہوگی اللہ کی. وعد لهم عذابا مهينا اور اللہ نے ان کے لیے دردناک عذاب اٹھائے رکھا ہے. اور دوسری آیت جو میں نے پڑھی ہے سورہ احزاب کی آیت نمبر 68 ملعونین اللہ تعالیٰ وہ آیت میں ملعون کہا ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت ہے فرمایا. اس آیت میں فرما رہا ملعونین یہ جو ملعون ہیں یہ جو گستاخ نبی ہیں یہ جو نبی کی شان میں تنخیص کرتے ہیں یہ وہ جو نبی کی شان کو گھٹاتے ہیں یہ وہ جو نبی کی شان میں بے ادبی کرتے ہیں. ملعونین اینما ثقفوا اخذوا فقتلوا تقتیلا تو تم ان کو جہاں کہیں بھی ہو پکڑو اور ان کو گن گن کے مارو. فقتلوا تقتیلا ہے پھر اللہ تعالیٰ اتنا ہی نہیں پھر اس کے آگے فرماتے ہیں سنت اللہ فی الذین خلو من قبل یہ جو اللہ کا طریقہ کار ہے یہ تمہارے سے پہلے لوگوں میں بھی یہ تھا. ولن تجد سنت اللہ تبدیلا اور اللہ کے یہ جو احکام ہیں اس کو بدلتا ہوا نہیں دیکھیں گے. یعنی جو حکم اللہ کا پہلے تھا وہ حکم اس امت کے لیے بھی ہے. پتہ چلا کہ جو حکم اللہ کا نبی کی عظمت نبی کی شان کو برقرار رکھنے کے لیے اللہ نے جو احکام نازل کیے تھے اور اس شان کے خلاف جو کوئی بھی اٹھتا ان کو مارنے کے لیے جو حکم اللہ نے دیا تھا وہ حکم پہلے نبی سے لے کر آخری نبی تک وہ حکم ہے. بیچ میں انبیاء نے کوئی حکم بدلا نہیں. جو بھی نبی کی شان میں بے ادبی کرتا گستاخی کرتا اس کے لیے یہی تھا کہ اس کو قتل کیا جائے. چن چن کے مارنا گن گن کے مارنا ہے. میری اچھی سمجھ میں آئی یہ بات. چن چن کے مارو ڈھونڈ کے مارو گن کے مارو کتنے بار بولا اتنے بار بولا لے اتنے مارو. چن چن کے مارنا گن گن کے مارنا ہے. حاضرین محترم یہ جو احکام ہے تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. میں نے مثال کے طور پہ سمجھانے کی کوشش کروں گا. دیکھیے جیسے ہر دیش کا قانون الگ الگ ہے. جو قانون امریکہ کا ہے وہ ہمارے ہندوستان میں نہیں چلے گا. اگر کوئی امریکن ہو کوئی اور کنٹری کا ہو
वो आकर हमारे क़ानून के ख़िलाफ़ वर्जी करेगा तो उसको ताज़ीरात हिंद के ज़रिए सज़ा दी जाएगी। भले उसने जो यहाँ पे काम किया उसको अपने मुल्क में बुरा नहीं समझा जाता होगा, जैसा बेहयाई का कोई काम किया उन्हें करके उन्हें समझा कि मैं मेरे मुल्क में कर लेता हूँ बेहयाई, ऐसी यहाँ भी करता हूँ, बोले तो नहीं होता, यहाँ का क़ानून अलग वहाँ का क़ानून अलग। इसी तरह से हर मज़हब का अपना एक क़ानून है और सारे मज़हबों में अल्लाह को जो पसंदीदा मज़हब है वो दीन इस्लाम है। इसलिए हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने फरमाया, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक जितने भी नबी आए हैं वो सारे दीन इस्लाम पे थे फरमाए, या जो भी आए हैं वो सारे दीन इस्लाम पे थे फरमाए। फिर नूह अलैहिस्सलाम के बाद में तो अंबिया का ज़िक्र कुरान शरीफ में आ गया है, तो पता ये चला कि अल्लाह के पहले नबी से लेकर अल्लाह के आखिरी नबी जो आपके मेरे आका नबीउल अंबिया हैं उन तक पसंदीदा मज़हब अल्लाह के पास इस्लाम ही है, दीन इस्लाम है। तो इस बात से ये भी पता चला कि सबसे कदीम दीन इस्लाम जो है वो हमारा दीन है। अल्लाह वक्तन फ़वक्तन ज़रूरत के मुताबिक नबियों को रसूलों को भेजता गया लेकिन उन सब का दीन एक ही दीन था। इस पर थोड़ी सी तफसीली गुफ्तगू रबीउल अव्वल के जलसों में हो चुकी है, बताना ये मकसूद है हर मज़हब का अपना एक क़ानून है, इसी तरह से इस्लाम का भी एक क़ानून है। आपके पास ये बात अच्छे से मालूम होगी और तारीख इस बात की गवाह है, कभी मुसलमान ना ईसा अलैहिस्सलाम की मुखालिफत किया ना मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालिफत किया। क्यों? ये इस्लामी तालीमात में ये है कि ला नुफर्रिखु बैना अहदिन मिन रसूलिही, हम नबी के कोई भी नबी हो या रसूल हो उनकी नबुवत जो है नफ्स नबुवत में हम इख्तलाफ नहीं करते। हर नबी नबी है नफ्स नबुवत में, यानी जो स्पेशलाइजेशन है नबुवत का उनको, उसमें हमारे कोई इख्तलाफ नहीं है, सारे नबी एक जैसे हैं। लेकिन अल्लाह ने जिन से कलाम किया वो नबी हुए, अल्लाह ने जिनको अपना पयाम दिया वो रसूल हुए, अल्लाह ने जिनको अपनी किताबें दी वो रसूल हुए, जिनको अलवाह दिया वो रसूल हुए। तो रसूल और नबी में फ़र्क है, लेकिन नफ्स नबूवत में हमने किसी से इख्तलाफ नहीं किया क्योंकि कुरान का यही हुक्म है, हमारे नबी की तालीम भी यही है। तो आप देखेंगे कि हम किसी मज़हब के बारे में बुरा नहीं बोलते, इसलिए कि हमको ये हुक्म भी दिया गया अगर तुम उनके माबूदों को बुरा बोलेंगे बिला वजह, मैं जो कहता हूँ मैं जो समझता हूँ, बिला वजह हम किसी माबूद को किसी के बुरा बोलेंगे तो वो पलट के हमारे अल्लाह की तरफ आएंगे, वो उनकी जहलत से वो उनकी अदम इल्मी की वजह से तान करेंगे अल्लाह जल्ला शान हो पे, और अल्लाह की शान में तान नहीं है। तो हमारी वजह से उन्हें बोला इसलिए मना किया गया, लेकिन राइट टाइम पे उनको बोलना है, उनसे लड़ने का भी हुक्म है। वजाहिदू फिल्लाहि हक्का जिहादी की जो आयत है, इस आयत में वाज़े तौर पे ये बात भी है और ये बात भी है। हज़रत ज़हाक जो ताबई है आप फरमाते हैं कि इसका मतलब जिहाद फिल्लाह का मतलब ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों से लड़ो यहाँ तक कि वो दीन में दाखिल हो जाए, यही अल्लाह की राह में जिहाद करना है। आयत की तफसीर में है, इसका ज़िक्र इमाम जलालुद्दीन सुयूती ने दुर्रे मंसूर में किया है। तो ये बात सारी दुनिया के सामने वाज़े है कि एक मुसलमान जिसका मज़हब इस्लाम है, जिससे सलामती का पैगाम सारी दुनिया को जाता है और इस्लाम की सलामती की वजह से दुनिया में सलामती बाकी है, और इस्लाम अमन फैलाने वाला मज़हब है, अमन पसंद करता है और लोगों को अमन देता है। इस्लाम वो मज़हब है जिसमें मुसलमानों को कहा गया कि अगर तुम्हारा पड़ोसी भूखा है और तुम अगर पेट भर खाना खा रहे हैं तो तुमने पड़ोसी का हक अदा नहीं किया। ये इस्लामी तालीमात में से, चाहे वो पड़ोसी कोई भी हो, और यहाँ तक के कहा गया कि वो मुसलमान नहीं है जिसके पड़ोसी उसके शर से महफूज ना रहे।
यानी कोई मुसलमान है अपने पड़ोसी को तकलीफ़ दे रहा तो उसमें मुसलमानी सिफात बाकी नहीं है। ये कई अहकाम ऐसे हैं जो इस्लाम के हैं। इस्लाम बिला मज़हब उख़वत का दर्ज देता है, भाईचारगी का दर्ज देता है, लेकिन उसकी भी एक हद बताई गई है, उस हद तक जब तक के सामने वाला अपनी हद में रहे। अगर वो अपनी हद को क्रॉस करके इस्लाम में दाखिल होकर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेदबी करता है तो फिर इस्लाम हमें तालीम देता है कि ऐसे लोगों को माफ़ नहीं करना है, ऐसे लोगों को गिन गिन के चुन चुन के मारने का हुक्म इस्लाम देता है। इसलिए कि जहां इस्लाम से अमन फैलता है वहीं पर इस्लाम के ताबेदार जो है, इस्लाम के मानने वालों में अगर कोई आके दहशतगर्दी करता है, कोई आके इस्लाम के अमन को तोड़ने की कोशिश करता है तो फिर मुसलमानों को उसका दिफा करना है, उसका जवाब देना है, उसका मुकाबला करना है। ये इस्लाम सिखाता है। इस्लाम वो मज़हब है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे ताकीद की कि कोई अपनी तीर कमान या कोई अपना नेज़ा या कोई अपना तलवार अगर अवाम में जा रहा है तो वो नेज़े का रुख अवाम की तरफ ना करे बल्कि पीछे कर ले। ये एहतियात बताई गई और यहाँ तक के कहा गया कि मुसलमान वो नहीं है जो अपने हथियार से किसी को डराए, मार रहा नहीं खाली डरा रहा, डराने का भी हुक्म नहीं है इस्लाम में। इस्लाम ऐसा अमन पसंद मज़हब है, इस्लाम अमन की तालीम देता है। अब अगर कोई इस्लाम के ख़िलाफ़ नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ अगर कोई बोलता है तो फिर इस्लाम अहले ईमान को ये हुक्म देता है कि तुम खामोश नहीं बैठना, तुम मुकाबिला करना, लड़ना, मारना, उसको ख़त्म कर देना। हाज़िरीन मोहतरम, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी अगर एक मुसलमान कर रहा उसके लिए क्या हुक्म है, अगर एक मुनाफिक कर रहा तो उसके लिए क्या हुक्म है, अगर अहले किताब कर रहे तो उसके लिए क्या हुक्म है, और अगर कोई काफिर मुशरिक कर रहा तो उसके लिए क्या हुक्म है। तो एक बात वाज़े तौर पे सुन लीजिए, कुरान शरीफ में कई आयात ऐसी हैं जिनमें वाज़े तौर पे कह दिया गया है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ दी जाए तो अल्लाह उन पर लानत भेजता है और उनके लिए आखिरत में अजाब तैयार है उनके लिए। दूसरी जगह फरमाता है कि ये जो मलऊन है यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तनखीस रिसालत या रसूल की शान में बेअदबी करने वाला जो मलऊन हो चुका है उसको ढूंढ के चुन के गिन के मारने का हुक्म है। ये वाज़े तौर पे है। अब यहाँ पे मुसलमान है तो उसके लिए रिस्ट्रिक्शंस, गैर मुस्लिम के लिए इसके लिए रिजर्वेशंस, ऐसा कुछ भी नहीं है। मुसलमान के लिए भी वही हुक्म है, मुनाफिक के लिए भी वही हुक्म है, ज़िम्मी के लिए भी वही हुक्म है, अहले किताब के लिए भी वही है, और काफिर और मुशरिक के लिए भी एक ही हुक्म है। जिसने रसूल की शान में बेअदबी की उसका एक ही हुक्म है अल्लाह की तरफ से कि उसको मारो और ख़त्म कर दो। हाज़िरीन मोहतरम, अब मुसलमान से अगर गुस्ताखी हो रही जैसा अहदीस में वाज़ तौर पर आया, मुर्तद की सज़ा ख़त्ल है, जो दीन से फिर गया उसकी सज़ा ख़त्ल है। अब मुसलमान अगर गुस्ताखी करता है, बेअदबी करता है तो उन्हें भी वाजिबुल ख़त्ल है। क्यों? कि उसने दीन से फिर गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से फिर गया, अल्लाह के अहकाम से फिर गया। अल्लाह ने फरमाया वतुअज़िरुहु वतुअख़िरुहु, ऐ अहले ईमान ये जो नबी है इनकी ताज़ीम भी करो, इनकी तौखीर भी करो। फिर गया ना हुक्म से, शान में बेअदबी करा तो वो अल्लाह के हुक्म को नहीं माना, अल्लाह के हुक्म को नहीं मानने की वजह से काफिर हो गया। जब मुसलमान काफिर हो गया तो मुसलमान हो गया, मुर्तद हो गया, तो मुर्तद की सज़ा भी ख़त्ल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी करने वाले की सज़ा भी ख़त्ल है। जैसे ही उन्हें रसूल की शान में बेअदबी किया उन्हें इस्लाम से निकल गया, अब वो मुसलमान बाकी नहीं रहा। और
इसमें जो है ऐनमा सुखिफू उखिजू, अरे उन्हें तौबा करने से पहले पकड़ के मार दो उसको। और तमाम मजाहिब अरबा में, तमाम मजाहिब अरबा में इमाम आज़म अबू हनीफा के पास, इमाम शाफई के पास, इमाम अहमद इबन हम्बल के पास, इमाम मालिक इबन अनस के पास रज़ी अल्लाहु अन्हु, इन चारों फुकहा के पास गुस्ताख रसूल की सज़ा वाजिबुल ख़त्ल है, वाजिबुल ख़त्ल है, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। और आइम्मा और फुकहा का जो अमल है वो अमल सहाबा के आसार से है, आसार सहाबा यानि सहाबा की ज़िंदगियों में जो ऐसे वाक़यात हुए थे उन वाक़यात की बिना पर फुकहा ने ये बात का हुक्म दिया कि वो वाजिबुल ख़त्ल है। अब सहाबा का अमल कैसे होता था कौल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और कौल रसूल क्या होता था, वो अहकाम इलाही पर होता था। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली करमल्लाहु वजहू से फरमाया, आए अली जहाँ कहीं भी तुम देखो कि नबी की शान में कोई गुस्ताखी करे तो उसको ख़त्ल करो। हाजिरीन ने मोहतरम, अब ये बात को मुलाहजा करिए, गौर से सुनिए, इसको समझने की कोशिश करिए। अब अगर कोई कहता है देखिए हमारे नबी की शान में बेदबी करा, तो अगर हम अगर उस नबी की दिफा नहीं करेंगे जिसके सदक़े तुफ़ैल में ईमान मिला, जिसके सदक़े तुफ़ैल में अल्लाह मिला, सब कुछ मिला, फिर अल्लाह का हुक्म भी है इस नबी की तौखीर भी करो, ताज़ीम भी करो, और इस नबी पर ईमान लाओ, और इस नबी की मोहब्बत जब तुम करेंगे तो तुम मेरी मोहब्बत करने के बराबर होगा, और तुम अगर मेरी पैरवी करना चाहते हैं तो इस नबी की पैरवी करो, ये अल्लाह का हुक्म है। तो ऐसे नबी, ऐसे करीम आखा की अजमत के बारे में अगर कोई तनखीस करे तो हम सुन के खामोश अगर बैठते हैं तो हमारा ईमान मुर्दा हो गया है। हाज़रीन मोहतरम, आइए फिर हिंदुस्तान का कानून क्या कहता है। ये तो इस्लाम का कानून है, हिंदुस्तान का कानून भी मज़हब के रिज़र्वेशन में है, मज़हब की जो तालीमात है, मज़हब के जो आसार हैं, मज़हब की जो डिग्निटी है, मज़हब का जो स्टेटस है, उस पर अगर कोई उसमें अगर कोई डिस्टर्ब कर रहा तो उसके लिए हिंदुस्तान का कानून है, जो 295 और 295A, 296, 297, 298 ये खवानीन जो आर्टिकल्स हैं आईपीसी में, अगर ये आर्टिकल्स देखेंगे तो हिंदुस्तानी कानून भी हर एक मज़हब को ये इजाज़त देता है कि वो अपने मज़हब की हिफाजत करे, और अगर कोई उनके मज़हब में दखल अंदाजी कर कर शर पसंदी करता है तो हमको हक़ है कि हम अपने मज़हब का दिफा करें। देखिए मुसलमान और इस्लाम जब इतना अमन पसंद और अमन फैलाने वाला मज़हब है, अगर कोई आके हमारे मज़हब में दखल अंदाजी करे, रसूल की शान में बेअदबी करे, तो अरे मुसलमान जो है, जो अहले ईमान है, उसी का तो हक़ है कि रसूल की अजमत के हिफाजत करे, रसूल की अजमत का दिफा करे। अगर मुसलमान नहीं करेंगे तो कौन करेंगे फिर? तो मुसलमानों के लिए ही हुक्म है ना। अब मुसलमान किस अंदाज में करना चाहिए वो अपने अपने ईमान का तकाजा है। देखिए इस्लाम कैसा मज़हब है, इस्लाम वो मज़हब है, इस्लाम अल्लाह ताला का इरशाद है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाह ताला फरमाते हैं उज़िना लिल्लज़ीना युखातलूना بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا, अब उन लोगों को इजाज़त है लड़ने की जिन पर जुल्म किया गया। उज़िना लिल्लज़ीना युखातलूना بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا, उन लोगों को अब इजाज़त है लड़ने की जिन पर जुल्म किया गया है। अब यहाँ पे ये हुक्म नहीं है कि मुसलमानों को इजाज़त है, नहीं, यहाँ पर आलम इंसानियत के लिए अल्लाह का ये हुक्म है कि अब जिस पर जुल्म होगा
उसको इजाज़त है कि वो लड़े, यानी अपने पर जो जुल्म हो रहा उस जुल्म को रोकने के लिए वो आगे बढ़े। इसलिए कहा गया कि जो जुल्म को बर्दाश्त करता है वो अपने आप पे जुल्म करता है। जो मजलूम है उन्हें खामोश नहीं बैठ जाना है, उसको दिफा करने का हुक्म दिया गया, आसान तरीक़ा बताया गया। जब किसी पर जुल्म हो, जब कोई बात इसको नागवार गुजरे तो ज़ुबान से रोके, हाथ से रोके। अगर हाथ से नहीं रोक सकता ज़ुबान से बोले, ज़ुबान से भी नहीं बोल सकता तो दिल में बुरा जाने, और ये ईमान के कमज़ोर होने की अलामत है। तो जुल्म जब हो तो फिर जुल्म के ख़िलाफ़ उठ खड़े होने की भी इजाज़त है। और अल्लाह ताला फरमा रहे कि बेशक अल्लाह क़ादिर है तुम्हारी मदद करने पर, यानी तुम खड़े तो हो, जब तुम खड़े होंगे जुल्म के ख़िलाफ़ तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। अब मदद कैसे करेगा वो हमारे ऊपर डिपेंड करता, हम किस अंदाज से दिफा करेंगे वो हमारे पे डिपेंड करता। कभी अल्लाह इंसानों की शक्ल में लोगों से मदद करवा देता, ज़रूरत पड़ने पे फरिश्तों को भी अल्लाह ने नाजिल किया है। तो इस्लाम वो मज़हब है दुनिया में जिस किसी पर भी जुल्म हो, खड़े हो, उठ खड़े हो जुल्म के ख़िलाफ़, ये हुक्म इस्लाम का है जो सबके लिए है। तो इस्लाम फिर मुसलमानों को भी हुक्म देता है कि तुम, तुम्हारे नबी की शान में बेअदबी हो तो तुम उठ खड़े हो और इनसे लड़ो, इनको मारो। तो मैं बता रहा था कि इंडिया के आईपीसी में, इंडिया के क़ानून में भी 5 आर्टिकल्स ऐसे हैं जो अपने मज़हब की दिफा, अपने मज़हब की हिफाजत करने का हमारे को राइट हासिल है। अब लोग कहते हैं कि नहीं, गुस्ताखी हुई तो पहले कंप्लेंट करना, FIR दर्ज कराना। तो भाई आप समझे नहीं बात को, ये कैसा सिचुएशन है। ये सिचुएशन वो है, एक मुसलमान आलिम, एक मुसलमान दबे दबे अल्फाज में नबी की शान में तनखीस करा, वाजे तौर पे नहीं है मगर वो तनखीस है। तो इसको हम उलमा से रुजू करेंगे, करके ये बात बताएंगे इन्हें ऐसा बोल रहा, तो उलमा समझाएंगे हाँ इसके बोलने में ये पहलू में गुस्ताखी है। आम आदमी नहीं समझ सकता, जैसा एक बोल दिया खड़े होके कि नौज़ बिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीयत में तब्दीली लाने का, तब्दीली करने का हक नहीं है। लोगों को बात समझ में आ गई, आम लोगों को मोटी बात, हाँ अल्लाह का हुक्म हुआ तो शरीयत बदलती होंगी, बोल के वो लोग समझ गए। अब उलमा से रुजू हुआ ये मसला, तो उलमा बोले उन्हें गुस्ताखी करा इसलिए कि अल्लाह फरमा रहा मा आताकुम अर्रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फन्तहु। अल्लाह फरमा रहे ऐ अहले ईमान, नबी जिस बात का हुक्म दे उसे इख्तियार करो और जिस बात से मना करे उससे रुक जाओ, यही तो शरीयत है। तो ऐसे मामलों में उलमा से रुजू होना है। अब अगर कोई खड़े हो के, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो ज़िम्मी हो, चाहे वो यहूद व नसारा हो, मुशरिक हो, काफिर हो, कोई भी हो, वाज़े तौर पे जब नबी की शान में गुस्ताखी करा, हम अपनी इस्तेआत के मुताबिक उसका जवाब देंगे। अरे एक फाइट तो मारो, एक धक्का तो देके गिराओ उसको, अपने से जितना होता उतना तो फाइट करो। अगर मैं किसी को फाइट मारता हूँ तो लग जा के मैं कुछ सूली पे नहीं चढ़ा दिया जाता, अगर मैं उसका खून भी निकाल रहा हूँ, मार के हाथ तोड़ रहा हूँ, दांत तोड़ रहा हूँ, क्या होगा? रिमाइंड होगा 2-3 दिन का, या एक पिटी केस बनेगा, या जो सेक्शंस लगाते लगाने। तो भाई ऐसे वाक़यात भी तो हमारी ज़िंदगी में सरमाया होना, क्या नेक आमाल का इस सरमाए से जन्नत में जाएंगे? नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ात और रसूल की रहमत हासिल होती है तो ऐसे मौक़ों पर दिफा करने की वजह से होती। हम समझ रहे हैं मीठे अंदाज में आमाल कर ले के, जिक्र कर ले के इनकार नहीं है, ना आमाल का इनकार है ना जिक्र असकार का इनकार है, मगर ये उस वक्त काबिल कबूल है जब रसूल की शान के लिए दिफा करने के लिए जब कोई खड़ा होता है तो उसके सदक़े में ये आमाल कबूल होने वाले। हाज़िरीन मोहतरम, ज़िम्मी क्या होता है? ज़िम्मी वो होता है जो मुस्लिम स्टेट्स में, मुस्लिम कंट्रीज़ में वो जो टैक्स दे के रहते हैं। उस ज़माने में जो सिस्टम था तो वहाँ पे जो लोग रहते थे वो टैक्स पे करते थे और वो कुछ कानून उनके साथ लागू थे। कानून ये थे
कि तुम मज़हब इस्लाम में शरारत की नीयत से दखल अंदाजी नहीं करना, शरारत फैलाने, शर फैलाने के लिए तुम अगर दखल अंदाजी करेंगे तो फिर तुमको पकड़ा जाएगा और तुम जिस अंदाज की शरपसंदी इस्लाम में फैलाएंगे वैसी सज़ा दी जाएगी। तो अब इन्हें तो बाउंड था कि इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं बोले, और रसूल की शान में बोलना तो बहुत बड़ी बात है। तो अगर कोई ज़िम्मी हो के भी रसूल की शान में गुस्ताखी करा तो उन्हें जो अहद और पैमान यानी उन्हें जो एग्रीमेंट, जो क़ानून जिस स्टेट में अरबिक स्टेट में रहता है वो क़ानून को तोड़ा तो फिर उसके लिए जो रिजर्वेशंस थे वो कैंसिल हो जाएंगे, फिर उसको भी वही सज़ा दी जाएगी। तो ये फ़र्क है। तो अल्लाह का क़ानून एक ही क़ानून है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले का हुक्म क़त्ल है, ये अल्लाह का फरमान है। और रसूल का फरमान मौला अली से हुज़ूर ने फरमाया, ऐ अली जहाँ कहीं भी तुम नबी की शान में गुस्ताखी सुनो देखो उसको क़त्ल कर दो। हाज़रीन मोहतरम, कई वाक़यात ऐसे हुए हैं जो सहाबा की ज़िंदगियों में वो अमल उनसे सरज़द हुआ उसके बाद में कुरान नाज़िल हुआ। कई अमल ऐसे हैं, पहले सहाबी का अमल हुआ उसके बाद कुरान नाज़िल हुआ। पहले सहाबी की मोहब्बत, वो सहाबी अपनी मोहब्बत का इजहार करे उसके बाद कुरान उनकी तारीफ़ करा, और जब ऐसा इजहार नबी अलैहिस्सलाम ने देखा तो नबी ने भी उनकी तारीफ़ की। जंगे उहद में हुजूर अपनी तलवार मुबारक उठाकर पूछने लगे, कौन है जो मुझसे ये तलवार लेके इस तलवार का हक़ अदा करे। इस मौके पे हज़रत अली करमल्लाहु वजहू उठे, अर्ज़ करे, या रसूलल्लाह आप मुझे इनायत फरमाइए, मैं इसका हक़ अदा करूँगा। हुजूर ने मौला अली को नहीं दिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठे, उन्होंने अर्ज़ किया, हुजूर ने उन्हें भी नहीं दिया। बड़े बड़े सहाबा उठे, हुजूर ने नहीं दिया। लेकिन हज़रत अबू दुजाना उठ खड़े हुए और अर्ज़ करे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तलवार मुझे इनायत फरमाइए, मैं इसका हक़ अदा करूँगा। तलवार लेने के बाद में पूछे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तलवार का हक़ क्या है। हुज़ूर ने फरमाया, ये तलवार के ज़रिए लड़ना कि ये टूटे नहीं या मुड़े नहीं, यानि तलवार का सही ज़र्ब लगाना और ये तलवार मज़लूम पे नहीं उठे, और कुछ इस तरह से तीन बातें हुजूर बताए। बताने के बाद में हज़रत अबू दुजाना वो तलवार को हासिल कर लिए। हासिल कर लेके हुजूर के सामने अकड़ के चलने लगे तलवार हाथ में लेके, कहने लगे, अशार पढ़ने लगे, कौन है उसका मफहूम ये, कौन है जो मेरे मुकाबिल में आ जाए, आज मेरे पास हुजूर ने तलवार अता की है, ये तलवार के जौहर मैं दिखाऊंगा, कुछ इस मफहूम के अशार पढ़ने लगे, अकड़ के चलने लगे। हालांकि कुरान ने हज़रत लुक्मान ने जब अपने साहिबजादे को तलखीन की तो आपने फरमाया कि ज़मीन पर अकड़ के मत चलो, अल्लाह को ये नापसंद है। ये बात सारी इंसानियत के लिए है, अकड़ के चलना नहीं है ज़मीन पर। लेकिन जब हज़रत अबू दुजाना अकड़ के चलने लगे तो हुजूर फरमाए कि बेशक अल्लाह को ज़मीन पे अकड़ के चलना पसंद नहीं है, लेकिन अबू दुजाना का इस तरह से अकड़ के चलना अल्लाह को उसके रसूल को पसंद है फरमाए। अब ये जब मैदान में लेके निकले तो एक घोड़ा सवार मुकाबिल में जो था वो पूछने लगा कि कोई है जो मोहम्मद का मुझे पता बताए, अय्युकुम दुल्लूनी अला मोहम्मदिन, कुछ ऐसा कहने लगा। तो वो कहने लगे, अरे उधर किधर जा रहा, इधर आ, अभी हम हैं। आप क्या किए, एक बार ऐसा किए, वो घोड़े के पैर पे जब वार किए तो घोड़े के पैर कटे, वो नीचे गिरा, उसको मार दिया। मार देने के बाद अल्लाह के रसूल दूर से मुलाहिजा फरमा रहे थे। उसके बाद में अल्लाह के रसूल ने उनकी तारीफ़ की। ये सहाबा का जज्बे ईमान था, और जैसा कि अक्सर हम बताते हैं कुरान की आयतों से ये बात साबित है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی شان میں حضرت ابو قحافہ نے جب بے ادبی کے الفاظ کہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد، دیکھیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ آپ ہم سب قربان جائیں، آپ سے ایسی ایسی مثالیں ہیں جو کہیں اور نہیں ملتی، جب آپ مال لا کے رکھے تو بھی آپ کی مثال منفرد ہو گئی، جب دوسرے لائے تو اللہ کے رسول پوچھے ما ترکتا لی اہلی کا، اے لانے والے تو نے اپنے گھر والے کے لیے کیا چھوڑا، ما ترکتا لی اہلی کا پوچھے، تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا، عرض گزار ہوئے یا رسول اللہ آدھا لایا اور آدھا گھر والوں کے لیے چھوڑ دیا، حضرت ابو بکر جب آئے تو پوچھے ما اب خیتا لی اہلی کا، اے ابا بکر گھر والوں کے لیے بھی کچھ چھوڑے ہیں، تو عرض کیے یا رسول اللہ گھر والوں کے لیے اللہ اس کے رسول کو چھوڑا، وہ گھر میں چھوڑ کے آئے تھے تو ان سے پوچھے کتنا چھوڑ کے آئے، اور جو سب کچھ لے کے آئے تو ان سے پوچھے کہ گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑا بھی ہے، تو پتا چلا کہ کچھ نہیں چھوڑا، جو کچھ تھا سب لا لیا ہے، گھر والوں کے لیے چھوڑا تو اللہ اس کے رسول کو چھوڑا ہے۔ یہ بات تھی آپ کی مثال، آپ کی زندگی کے جو محبت کا انداز تھا حضور سے وہ کہیں اور نہیں ملتا، آپ جیسے منفرد ہیں خلفاء میں صحابہ میں، آپ کے محبت کے انداز بھی منفرد ہیں، تو آپ اپنے والد حضرت ابو قحافہ کے بے ادبی کے الفاظ کہنے پہ ایک تماچا لگا دیے، جب ایک تماچا لگا دیے پھر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آئے تو اللہ کے رسول پوچھے اے ابو بکر یہ کیا کرے اپنے والد کے ساتھ، ما فعلتا بی ابیک، تم اپنے والد کے ساتھ یہ کیا کیے، عرض گزار ہوئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں آپ کی شان میں بے ادبی کرے تھے اللہ کے رسول اس لیے مارا، بولے لا تعود، اے ابو بکر دوبارہ نہیں کرنا، آپ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، اگر میرے نزدیک تلوار ہوتی تو میں اپنی باپ کی گردن مار دیتا تلوار سے، اس لیے کہ میں یہ نہیں دیکھتا کہ وہ میرے والد ہیں، میں یہ دیکھتا کہ وہ آپ کی شان میں بے ادبی کیے ہیں۔ یہ کہنا ہی تھا، اللہ نے قرآن کی آیتوں کو نازل فرما دیا، اللہ جل شانہ فرمایا اے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ارد گرد یہ جو آپ کے جانصار ہیں، جو آپ کے غلام ہیں، جو آپ کی معیت میں آ کر آپ کے صحابی ہونے کا شرف جنہیں حاصل ہو گیا ہے، وہ اللہ اور آخرت پر ایمان لانے کے بعد، پازیٹیو سینس بتا رہا ہوں اس کا، اس میں ہے کہ وہ ایسے نہیں ہیں، یہ سمجھنے میں ذرا مشکل ہوگی تو میں اس کا آسان انداز سمجھا رہا ہوں، اے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ارد گرد جو ہیں وہ اللہ اور آخرت پر ایمان لانے کے بعد وہ ایسے ہو گئے ہیں جو اللہ رسول کا مخالف ہوتا ہے اس کو اپنا دوست نہیں مانتے، چاہے وہ ان کے باپ کیوں نہ ہو، چاہے وہ ان کے بیٹے کیوں نہ ہو، چاہے وہ ان کے بھائی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ان کے رشتہ دار کیوں نہ ہو، اور ایسے ہی لوگوں کے دل میں اللہ نے ایمان کو پیوست کر دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسوں کی مدد روح امین سے فرماتا ہے، اور اللہ فرما رہے ہیں کہ یہی حزب اللہ ہے، یہی اللہ کا گروہ ہے، تو پتہ کیا چلا اللہ کا گروہ حقیقت میں بقول اللہ جل شانہ وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے ادب کو اپنا دوست نہیں مانتا اور ان کو معاف نہیں کرتا، یہ اللہ کا گروہ ہے، یہ حزب اللہ ہے۔ حاضرین محترم، اور بھی باتیں انشاءاللہ آئندہ موقع پہ بتائی جائے گی، اللہ مجھے توفیق دے، آپ کو ہم سب کو توفیق دے کہ اللہ آپ ہمارے لیے آپ کا خوف بھی عطا فرمائیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی عطا فرمائیے، اے اللہ ہمیں ہمت عطا فرمائیے کہ ہم گستاخان رسول کا احکام الہی کے مطابق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، صحابہ کے آثار کے مطابق، فقہا کے احکام کے مطابق ہم عمل کریں اور ان کا جواب دیں، والحمدللہ رب العالمین۔